नमस्कार मित्रों। एक बदपरेज मरीज ने बताया और उसने अनुभव भी करा। बदपरेजी का अनुभव क्या है? उसने बताया कि मेरे जोड़ों में, कमर में, टांगों में दर्द रहता है और हड्डी चटकती है। तो हमने अध्ययन करा, भाई हड्डी कौन चटकती, आपने साल 2 साल के भीतर क्या क्या खाया। तो उस आदमी ने बताया कि मैंने डट कर तो कोल्ड ड्रिंक और डट के समोसे खाना, उससे मेरी इतनी चिकनाई कट गई कि शरीर में जान नहीं रही। मैंने कि ठीक है, आपने अपना अनुभव बताया, इन चीज़ों को मत खाइए और सादा खाना खाइए। आप इसमें आप काले काले चने वगैरह पौष्टिक हैं और अन्य चीज़ें हैं, जैसे आपके मखाने हैं, दूध मखाने हैं, अभी सिंगाड़े भी मैंने बताए हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो पौष्टिक है, उन्हें खाइए, उसी से लाभ मिलेगा। क्योंकि ये बदपरेजी का भी अनुभव से बहुत हमें कुछ ज्ञान मिलता है। इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब